जय श्री राम गाइस। तो गाइस अभी हम आए हैं एक फ्रिज की कंप्लेन में। वर्लपूल का फ्रिज है। इसमें कस्टमर की कंप्लेन ये है कि ये फ्रिज बंद चालू हो रहा है। तो इसके हमने रिले चेक किए तो रिले ख़राब थी। अभी हम इसमें नई रिले लगा रहे हैं। रिले लगा के फ्रिज को चालू करके देखते हैं चालू होता है कि नहीं। और फिर इसकी कूलिंग चेक करते हैं, चालू हो गया है, एम्पेयर भी सही लिया। अब इसकी थोड़ी देर में हम देखेंगे अंदर कूलिंग कैसी आई है। तो इसको खोल के देखते हैं कूलिंग आने लगी कि नहीं। तब इसको खोलते हैं तो इसमें कूलिंग तो आने लगी है। तो गाइस आपको ऐसी वीडियोज़ और देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा